नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। न्यूज नेशन देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ ज्योति तनेजा भसी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजीत। गोविंदा के साथ एक ऐसा हादसा हुआ है जिसे लेकर सनसनी मच गई है। गोविंदा के पैर में गोली लगी है। जी हाँ, हादसा जो हुआ है वो उनके मुंबई स्थित घर पर हुआ है, लेकिन इससे लेकर सवाल भी उठाए जा रहे हैं। आखिर ये सब क्यों और कैसे हो गया? फिल्मी पर्दे पर गोविंदा का मतलब होता है डांस, और गोविंदा का डांस ना हो तो मतलब स्क्रिप्ट अधूरी है। गोविंदा पिछले 40 साल से हिंदी फिल्मों के डांसिंग सुपरस्टार बने हुए हैं। गोविंदा को अपने डांसिंग मूवमेंट के लिए सेलिब्रिटी स्टेटस का दर्जा हासिल है। लोग कहते हैं कि गोविंदा के पैर बने ही हैं डांस करने के लिए, लेकिन किस्मत का खेल देखिए, गोविंदा के वही पैर उनकी अपनी ही रिवॉल्वर से निकली गोली से जख्मी हो गए। गनीमत रही कि गोली भी इस तरह लगी कि बस जान बच गई, वरना हादसे की सूरत कुछ भी हो सकती थी। मंगलवार की सुबह गोविंदा के साथ अमंगल हो गया। दरअसल जैसे इस बात की खबर लोगों तक पहुंची कि गोविंदा को गोली लगी है, सनसनी मच गई। कई कयास लगाए जाने लगे, तरह तरह की बातें फैलने लगी। लेकिन बाद में खुलासा हुआ कि गोविंदा को गोली खुद अपनी रिवॉल्वर से उस वक्त लगी जब वो उसे अलमारी में रखना चाह रहे थे, लेकिन उस वक्त ही रिवॉल्वर हाथ से फिसल गई और फिर उससे निकली गोली पैर के अंगूठे में जा लगी। जानकारी के मुताबिक गोविंदा सुबह 5:45 बजे फ्लाइट से कोलकाता जाने वाले थे। वो 4:30 बजे तैयार होकर घर से निकलने वाले थे और उस वक्त अपनी रिवॉल्वर को अलमारी के अंदर एक सूटकेस में रखना चाह रहे थे। तभी रिवॉल्वर नीचे गिरी और मिस फायर होकर गोली उनके पैर के अंगूठे को जख्मी कर गई। गोविंदा के साथ घर पर एक बॉडीगार्ड मौजूद था, जिसने उन्हें अस्पताल पहुंचाने के लिए पुलिस को इसकी खबर दी। गोविंदा की जुबानी सुनिए, उन्होंने अपने साथ हुई सनसनीखेज घटना को लेकर क्या कहा। ऑपरेशन के बाद हॉस्पिटल से ही गोविंदा ने लड़खड़ती जुबान में ऑडियो मैसेज जारी किया। नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद। गोविंदा को गोली लगने की खबर से हर कोई सख्ती में आ गया। उन्हें फौरन अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टर ने ऑपरेशन कर गोली निकाल दी। गोविंदा के भाई और फिल्म निर्माता कीर्ति कुमार ने ही जानकारी साझा की कि गोली गोविंदा के पैर के अंगूठे में लगी थी। वो पैर के अंगूठे में गोली लगी थी और वो अपना जा रहे थे और खाली रिवॉल्वर चेक कर रहे थे, उससे हाथ से रिवॉल्वर नीचे गिर गया, उससे गोली चल गई थी। तो वक्त के ऊपर जो है यहाँ पहुंच गया। कोई बोल रहा थाइल्स में लगी थी, पैर में लगी थी, आप एग्जैक्ट बताइए सर कहाँ पे, क्योंकि इनके जो फैंस हैं, पाँव के अंगूठा नीचे। गोविंदा के साथ हुआ ये हादसा बेहद सनसनीखेज समझा जा सकता है। हादसे की खबर सामने आने के बाद न्यूज नेशन ने गोविंदा के मैनेजर शशि सिन्हा से जब इसकी जानकारी ली, तो उन्होंने भी चेन ऑफ इवेंट के मुताबिक यही दावा किया कि रिवॉल्वर जब जमीन पर गिरी तब मिस फायर हुआ और गोली गोविंदा के पैर में जा लगी। हम लोग जा रहे थे कलकत्ता एक शो के लिए, लेकिन मैं सामान पैकिंग करते टाइम अपना रिवॉल्वर रख रहे थे, वो कवर के अंदर उसे स्लिप करके नीचे गिरा और मिस फायर हो गया। ऑपरेशन के बाद जब गोली निकाली तब उनके फैन सहित सभी लोगों ने राहत की सांस ली। इन तस्वीरों में देख सकते हैं, यही वो गोली है जो गोविंदा के पैर में लगी थी, जिसे डॉक्टरों ने ऑपरेशन के बाद निकाला है। खुद गोविंदा ने भी भगवान और अपने गुरु को शुक्रिया कहा। गोविंदा की रिवॉल्वर पुलिस के कब्जे में है ताकि जरूरी तफ्तीश की जा सके। इस जांच की जिम्मेदारी मुंबई पुलिस के क्राइम ब्रांच को दी गई है। मुंबई के अंधेरी स्थित अभिनेता गोविंदा के घर के बाहर इस वक्त हम मौजूद हैं। गोल्डन बीच ये वही सोसाइटी है जहां पर गोविंदा अपने परिवार के साथ रहते हैं। मैं आपको अंदर की तस्वीर दिखाता हूं। ये देखिए, ये गेट है, गेट के बाहर हमेशा सिक्योरिटी जो है वो दिखाई देते हैं, और अंदर जो आप वो ऑरेंज छत वाले हैं, ये वही बंगला है जहां पर गोविंदा रहते हैं। आपको बता दें कि गोविंदा आज सवेरे भी इसी बंगले में मौजूद थे जब ये घटना हुई।
मुंबई पुलिस ने अब तक की जो शुरुआती जांच की है उसके मुताबिक रिवॉल्वर में 6 गोलियां लोडेड थी, जिनमें से एक गोली मिसफायर हुई। पुलिस ने रिवॉल्वर और लाइसेंस के नंबर का मिलान किया, लाइसेंस वैध पाया गया। जो जानकारी है उसके मुताबिक गोविंदा के पास रिवॉल्वर .32 बोर की है, लेकिन काफी पुरानी है। रिवॉल्वर के लॉक का छोटा हिस्सा टूटा हुआ भी पाया गया है। दरअसल गोविंदा नई रिवॉल्वर खरीदना चाहते थे, लेकिन उससे पहले ही हादसा हो गया। इस हादसे के समय गोविंदा की पत्नी सुनीता आहूजा कोलकाता में थी। गोविंदा भी एक इवेंट में शामिल होने के लिए कोलकाता जाने वाले थे। ऑपरेशन के बाद गोविंदा की हालत खतरे से बाहर है। टीम न्यूज नेशन।